winter storm 2026। ये देखिए आज 20 से 30 सेंटीमीटर स्नोफॉल हुआ है, अभी गिरता ही जा रहा है। और ये हमने पाथ बनाया है, यहाँ पे साफ करा है, तो अब इसकी हाइट देख के पता लग रहा होगा कि ये देखिए ये चढ़ भी नहीं पा रही है, इतना ऊंचा है ये। तो अभी कोशिश करिए ये पूरा घुस गई इसके अंदर। ओ ओ देखो कैसे चल रही है। ओ ओ ये धसी जा रही है बेचारी। हमारा गेट है, मैं आपको खोल के दिखाती हूँ उसकी हालत क्या है। लुक एट दिस, इंसान बाहर कैसे जाएगा यहाँ। -20। Oh God, I hope everybody is staying safe. I'm wearing my cute pink bunny topi because this is my annual ritual. I have to wear it when it is this cold. Stay safe.